हेलो, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वणक्कम। तो मैं आ गई हूँ आपके पास एक चैलेंज वीडियो लेके, क्योंकि आज संडे है तो आपको एक संडे स्पेशल वीडियो देना बनता ही है। तो आज संडे ना सिर्फ एंटरटेनमेंट है, तो ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए है, रिक्वेस्टेड वीडियो है। सो डोंट ट्राई, और बच्चों के साथ बिल्कुल ना देखें ये सारी वीडियोस। तो ये सिर्फ आपके लिए मेरे फ्रेंड्स। और तो आज मैं करने जा रही हूँ चैलेंजिंग वीडियो। ना कोई पेपर पाउडर, ना कोई कॉटन नैंकी, ना ही कोई रेड चिली पाउडर। तो बिल्कुल एक नेचुरल चीज़ से करने वाली हूँ, जो मुझे बहुत रिक्वेस्ट आई थी। 4-5 टाइम्स आ चुकी है ये रिक्वेस्ट कि स्नीजिंग चैलेंज आप करें एक नेचुरल चीज़ के साथ। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि मैं जीती या हारी अपने चैलेंज में। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि मुझे आज चैलेंज किससे करना है। तो ये है ग्रीन ग्रास। तो इससे मुझे स्नीजिंग चैलेंज कंप्लीट करना है। तो आप मुझे ज़रूर बताना कि मेरे स्नीजिंग चैलेंज में मैं जीती या हारी। तो लेट नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और अगर मेरे आप पुराने फ्रेंड्स हैं तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो लेट्स गेट स्टार्टेड फ्रेंड्स, ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। तो देखते हैं मैं हारती हूँ कि जीतती हूँ। तो पहले मैं अपने इस ग्रास से थोड़ा बात कर लेती हूँ। तो आप भी सुन लीजिए कि मैं इसको क्या बोल रही हूँ। नमक ने मुझे आज जिताओ। मेरे फ्रेंड्स क्या बोलती अगर तुम मुझे नहीं जिताती तो? बोलो। छींक लाती तो मैं जीतती, मैं जीतती तो मेरे फ्रेंड्स खुशी पड़ती। तो ओके फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। मुझे नहीं पता, इतनी इतनी हार्ड चीज़ों से मैंने किया है, मतलब कि 2 टाइम्स ही किया है। तो थर्ड टाइम में मुझे रिक्वेस्ट आया था कि आप ग्रास से स्नीजिंग चैलेंज कंप्लीट करो। तो आई डोंट नो कि मैं कितनी सक्सेस हो पाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और तो मुझे पता ही नहीं था कि घास से छींक आती है, मुझे बस इतना ही पता कि घास से गुदगुदी होती है और ऐसे ही होती है, लेकिन छींक आती है मुझे नहीं पता। तो पता नहीं मैं कितनी सक्सेस होती हूँ। तो चलिए ट्राई कर लेते हैं। तो 1 2 3। बाप रे, गुदगुदी हो रही है। Oh my God! इतनी हार्ड चीज़ से भी मुझे इतनी जल्दी नहीं आई थी। घास से इतनी जल्दी आ गई और रोना भी आ गया। देखिए देखिए। ओह! वन मोर टाइम, ओके? ओह माय गॉड! आंसू और छींक दोनों एक साथ। और एक बार करते हैं। फ्रेंड्स, काउंट इट। देखिए आंसू आ रहे मेरे। सॉरी फ्रेंड्स। ओह
3? We'll do more. Oh my god. Gee. Oh, friends, that's enough. Sorry friends. तो आप मुझे ज़रूर बताना कि मैं जीती या हारी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो छोटा सा लाइक कर दीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मैं जीती या हारी। तो मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं कल के एक न्यू व्लॉग में। बाय बाय।